So what's up guys, hi my name is Sahil and we are back again into this game. I know you guys clicked quick as shit when you saw the title. Rebel 7X or featuring D-King. Ye gana kiska hai pehle dekhte hain. Rebel 7 ka gana hai, to D-King ki featuring hai. Aur gaane ka title hai that is Fasi. Aur Harshal Beats ne ye beat banayi hai. And official music video hai isme aur likha hua hai. Jagnetics, तो I don't know Jagnetics क्या है, but Harshal की beat हो गई है, Jagnetics ने maybe mix one master किया होगा, या Jagnetics could be a video guy, बाकी हम गाने में चलेंगे, हमें पता चलेगा, और इस गाने के बारे में मुझे ये सुनने को मिला है कि इसमें subliminal shots है SK के बारे में, और आप लोग पहले ही सारा कुछ reveal कर देते हो, तो अब मैं क्या करूँ, मेरे को पता चला है, लेकिन मुझे lines नहीं पता है, कौन-कौन से lines है, और क्या line use करी गई है, something something ऐसा क्या हुआ है, मेरे को कुछ नहीं पता है. And I am a very big SK fan, but I'm sure, of course, you guys want to see my reaction on this. But at the same time, bro, I don't keep shit biased. क्योंकि मैं अगर रेबल को सुनूंगा या इस गाने को सुनूंगा तो सिर्फ रेबल और D-King को सुनूंगा, वो सारे फैक्ट्स बाहर रखते हुए कि मैं किसी और आर्टिस्ट का फैन हूँ, बिकॉज आई एम अ फैन ऑफ हिप हॉप फर्स्ट देन टू अ पर्टिकुलर आर्टिस्ट. तो हम गाने में चलते हैं, लेट्स गेट टू द सॉन्ग. सो ऑल द रेबल 7 एंड D-King फैंस सब्सक्राइब टू दिस चैनल एंड ऑल द मैग्नेट्स, लेट्स टर्न ऑन द मैग्नेटिक फील्ड एंड कैच सम बार्स, लेट्स डू इट. एंड इट मेक्स मी वंडर why did he set those shorts to SK, aisa kya scene hua tha. Mere ko na ek line si yaad hai, kisi SK mein gaane ki line thi, pata nahi kisne wo line boli thi, maybe Robsy ne boli thi ya Kaka Sadi ne boli thi, kisi ne wo line boli thi, maybe Sikandar Kalo ne khud hi boli thi ki bane rebel tu, aise karke koi line thi. So I think so, ye wahan se kuch, ab mere ko dhoondna padega wo gaana kaun sa hai, kyunki main bahut sare gaane sunta hu, mere ko pata nahi hai ki wo kaun sa gaana tha, but usme ek line thi, kahin maine suni hai ki bane rebel tu, aise karke ek line thi. Okay, but we gonna jump straight to the song, let's go. Rebel 7 ko I think so main teesri baar sun raha hu. Ha, Harshal made this banger. Hold up, pehli line he said, teri hobby meri zindagi hai mujhse ladne ke gin tareeke. Nice flow, lekin he said ki jo tumhari hobby hai, yani jo tum karna chahte ho, jo tum you dream about something, that is my life. Bang, hey, yeah. Teri hobby meri zindagi hai, mujhse badhne ke ghar baith gin tareeke, lit kavi main sick mareez hai, dil lagi hai, kaam se pehchan mili bin khareede. Rhymes. Jadoo hai gaanon mein, jaanoge gaanon se kaam hote na ruke. Kaam hote na. Jadoo hai gaanon mein, jaanoge gaanon se kaam hote na ruke. Yaar, I love his flow, bro. Iska flow bahut sahi hai. Aur maine DK ke kaafi freestyles dekhe. This guy is. इसको बच्चा मत समझना भाई. गानों में जानों के गानों से काम होते ना रुके, काम होते ना रुके, जान ले बड़े बाद में ज्ञान दे हमें आगे आन दे, ऐसी भीख न मांगे प्लीज न कारे सीन हैरान है मुझे देख मैदान में तेरे फेवरेट रैपर की लू जगह पे, सच बोल वो खूब खराब है मन करे तू. He said कि हम भीख नहीं मांगेंगे कि हमें आगे आने दो, हमें आगे आने दो, यहाँ हमें सपोर्ट करो, हम तुम्हारी फेवरेट रैपर की सीधा जगह ले लेंगे. बोल वो खूब खराब है मन करे दूल पाड़े कूद के मार दे ढूंढ के जान ले सूट हिसाब से दू मैं आज में मौत का मुहूर्त आ जाए तो बैठ लॉकडाउन में मौत के तू दिन गिन रंगे दे बदले पैदा ही गिर गिर टॉक हुई टिक टिक दिल तेरा धक धक धड़कन बंद ही एडवेंचर तू बन जा टिन टिन जानता हूं किंग टू इट मैं और एक कुंता बाकी किसी में है बनने के गुण ना सिल वालों कुर्ता बानी है किसी की तेरे ही वजह हर दिन और भाई तेरा तेरी भी बातें ना बेतुकी बेरुकी धड़ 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 जाऊं नॉन स्टॉप एंड मुझे देख के है गाइस अपने खौफ बहुत बार्स कर रहे रिपीट ये सर लगे टॉप बॉट्स केस होने वाला है इधर नोबडी विल बार्स करे रिपीट ये सारे लगे मुझे टॉक बॉट्स यानी बेसिकली रोबोट्स हु कीप ऑन रिपीटिंग देयर टॉक्स तो बार्स लगे मुझे सारे इनके सेम सेम हर गानों में सेम ही रिपीट कर भाई मैं सबसे ज्यादा इंप्रेस हूँ D-King के फ्लो के साथ तो द राइम स्ट्रक्चर ही हैज बिल्ट फॉर दिस सॉन्ग दैट इज इनसेन और प्रिडिक्टेबल राइम्स भी नहीं है कि तुम इजिली प्रिडिक्ट कर लो कि हाँ ये आने वाली है ये आने वाली है वो पैटर्न ही बड़ा अनप्रिडिक्टेबल सा है वन सेकेंड ही इज गोना मतलब एक सेकंड तो ऐसा होगा कि वो लास्ट वर्ड राइम कर रहा होगा और एक सेकंड होगा कि मल्टी सिलेबल डाल देगा पता नहीं क्या दैट इज वाई माई ब्रेन इज थिंकिंग स्टिल कि लाइक ब्रो मैं प्रिडिक्ट करने की कोशिश कर रहा हूँ दिमाग में कि इसका राइमिंग स्ट्रक्चर कैसे जाना वाला है बट नहीं हो पा लिमिटलेस भाई तेरा जैसे हूँ मैं कॉस्मोस कॉस्मोस लिमिटलेस यानी कॉस्मोस की कोई लिमिट नहीं होती है
कभी ना खत्म होने वाले कॉस्मोस, तो लिमिटलेस भाई तेरा जैसे। पहले मेरे को लगा कि ये लिमिटलेस जो टीवी सीरीज है उसकी रेफरेंस हो सकती है, और हो भी सकती है, बट बेसिकली इसका मतलब ये है कि कॉस्मोस होते हैं जिनका कोई अंत नहीं है, मतलब अनंत ब्रह्मांड। This little guy has spazzed on this song, bro. He has spazzed on this song. I love it. चल रहा भाई अपना धंधा है, सबकी लगा देनी लंका है, हाथ नहीं है फांसी का फंदा है, हाथ नहीं है फांसी, हाथ नहीं है फांसी का फंदा है, अपनी ही लाठी, अपना ही चल रहा दबदबा है, हाथ नहीं है फांसी, हाथ नहीं है फांसी का फंदा है, अपनी ही लाठी, अपना ही चल रहा दबदबा है, फांसी है, फांसी है, फांसी है, फिर भी हम बाकी है, जैसे कराची है, लौंडे स्टूपिड है, जैसे तक फिर भी हम बाकी है, पाक ही है जैसे कराची है। कराची की स्पेलिंग गलत है, करांची लिखा हुआ है, बट इट इज कराची। फिर भी हम पाक ही हैं, पाक मतलब पाक साफ, फिर भी हम पाक ही हैं जैसे कराची है, रेफरिंग टू पाकिस्तान में कराची शहर। ओके, भी हम पाकी है जैसे कराची है, लौंडे स्टूपिड है जैसे तकाशी है, मानो 69 ये लौंडे स्टूपिड है जैसे तकाशी है, मालो हरानी जो लौंडे हरामी, जवानी के जोश में तू अड़मत, मेरा नाम लेके तूने कर दिया गड़बड़, ये बंदे है अंडल है भाई तेरा, अव्वल ये किंग इन द नॉर्थ पर, ये फैला है डंजन का पा देंगे बंदे ये। ओके ओके, सो देयर वी गो बने रिबल टू, अब देखो। ओके ओके, सो मेरे जो लाइन गेस करी थी, आई थिंक सो दैट वाज राइट। ये ही सेड कि मेरे नाम लेके तूने कर दिया गड़बड़ बहुत, ये बंदे हैं अंडल, ये बंदे हैं अंडल है भाई तेरा अव्वल। ओके, अंडल है भाई तेरा अव्वल, ये किंग इन द नॉर्थ, ये किंग इन द नॉर्थ पर यहां फैला है डंजन। ओके, पर ये फैला है डंजन का पा देंगे बंदे, फ्लो है दिसंबर जमीन के बीच में, गाड़ के भेज दूं चंबल में, ईंट से बाड़ के रीड पे गाड़ दूं खंजर, फिर बीच से फाड़ के कील से टांग दूं अंतर, शब्द निकले जैसे तीर कमान, हक्का नहीं मिलेगा कर दे चीन चपाट, गैंगे अपनी जैसे की नवाज, तू तड़ाक से लाए सीधा जी जनाब, साले आधे सब यहां पे बंडल बाज लाया, खूनी हाथ रहा परोगा दम पिशाच, कदम बने चले तो जाती धरती कांप, लौंडे अपने फैले दिल्ली से बद्रीनाथ, या दिलो पे मारते नहीं मुंह, यही माइक के आगे चीखे दिन भर, फिर लेबल जो कर देता ऑफर, तो नीचे कर लेते ये नेकर, देखी मैंने पूरी पिक्चर। Who is he talking? ये माइक के आगे चीखे, यही माइक पे आगे चीखे दिन भर, एंड देन ही सेड कि लेबल जब कर देता ऑफर, हाँ तो माइक के आगे चीखे यही दिन भर, फिर लेबल जब कर देता ऑफर तो उतार लेते निक्कर, तो बेसिकली वैसे तो बोलते हैं इंडिपेंडेंट समथिंग लाइक दैट, नीचे ओए रुक जाओ भाई, एंड फिर जब लेबल की तरफ से कोई ऑफर आती है तो नीचे कर लेते हैं निक्कर। ओके ओके, आई थिंक सो दैट इज बैड इन हिज perspective, but in my perspective that is not a bad thing, it's okay, you can do it. हाँ, but ये चीज, ये भी चीज है कि अगर तुम ज्यादा ही independent कर रहे हो तो फिर जाके तुम लेवल से कर रहे हो, जो 40 वाला सिस्टम था वो मेरे को कभी नहीं समझ आया। हाँ, उसकी ईपी रेलेवेंट तब होती अगर उसका नाम असली इंडिपेंडेंट ईपी नहीं है, बट ठीक है यार, उसने अपने तरीके से बताई है डेफिनेशन, उसको मुबारक हो, बट द थिंग इज सेम कर देता ऑफर, तो नीचे कर लेते ये नेकर, देखी मैंने पूरी पिक्चर, मैं जानता बेटा तुम्हारा सच क्या है, तेरे से भारी ये मेरा पलड़ा है, शुक्र मान जो मेरी ना हट जाए, सिक्का नहीं चलेगा तेरा, नो मदर डेरी, किलो के भाव बिकता तेरा पूरा क्रू, साथ ये काफी तो फिर 14 लेगा क्यू, बार से वारदात ना बचेगा, बाल बाल तू लेकर आ 5-7, तू मिट में गौड़ फाड़ दू पड़ेगा, भैड़ भैड़ ये घूमता नान चाकू मेरी, ये बात मान तू करी ना बात फालतू, बढ़ेगा तापमान तू चले जा काठमांडू, कभी ना हार मानू, कभी नहीं हार मानना, कभी जो बात बांधी कभी नहीं बात टालता, कभी नहीं भूल सकता तेरा बात डाल का, उम्र में 5 साल था मां की हर बात याद, कभी नहीं ग्रो चढ़ता, कभी नहीं छोड़ा फालतू, कभी नहीं छोड़ा फालतू, कभी नहीं तोड़ ताल, कभी नहीं तोड़ सांस, कभी नहीं आलस, कभी नहीं नाटक, कभी भी आफत है यार, द राइम स्कीम भाई, पहले ना ना नू ना ना नू यार ब्रो, कभी नहीं तोड़ ताल, कभी नहीं आलस, कभी नहीं नाटक, कभी भी आफत है तेरी सी आसत पे, खून की गर्मी मुझे मिल रही आसत से, गुटिया गुम कर दूं तेरे अबाकस से, दिख दे घातक से, लिख दे आसत, गुटिया गायब कर दूं तेरे अबाकस से,
यानी बॉल से एक्स में बॉल्स गायब कर दो समझ क्या गुम कर दूं तेरे या पाकस से दिख दे घातक से लिख दे आतंक मुगले आजम मैं चुन दूं शासक इनकी उबली गम कुंभी पाकम अचन उड़ कले की लतुली चाटम जाके लूंगी डांस कर तू साइड हट फ्री कनी माल में लेवन इफ यू बाय वन बार से ये मेंटल असाइलम में नाक में दम कर दूं जैसे हो साइनस वैसे वो लाइक पर मैं ट्रैक पे टाइसन हाइफन फाइटर सो कर राइवल यू जस्ट अ बाइटर नाइस को नाइसर एनिमीज पे स्नाइपर विदाउट द लाइसेंस ले ले तू लाइफ लेसन और बांट लियो ज्ञान अपने लाइव सेशन पे करता वीकेंड बस फ्राइडे संडे Bro, he is taking show. आरो मुझे लगता है इसके लिए कि वो एक दो लाइनें होंगी उनके क्रू के लिए बट दिस ही इज गोइंग समवेयर एल्स ये किसी और पे भाई लिए जा रहे हैं ले ले तू लाइफ लेसन और बांट लियो ज्ञान अपने लाइफ सेशन पे लेसन और बांट लियो ज्ञान अपने लाइफ सेशन पे करता वीकेंड बस फ्राइडे संडे रेबल भाई खड़ा हुआ स्ट्राइक करें पे कर दू आधा अपने ढाई के पेन से आई गिव अ फक फॉर यू मदरफक सो रूडी वाइड अगेन पे इन के बाद में लूंगा नैपी नैप गेम बना दिया टिपी टैपी टैप यू कल करते चूप मड करता बूट सूट केस नहीं करा दू मैं अटैच ही फैग ये है काइली जेनर मैं हूं जैकी चैन मेरा कोई नहीं मैच सब हैंडीकैप यहां मिलेगा पी और साथ ही फैटी फैट फिर इनका निकलेगा पेच दिस फैनी पैक चल रहा है ये बीट में इधर क्या चल रहा है सांस ही कोई ले रहा है ये वाली सांसें भाई क्या ही चल रहा बीट भाई ठीक है चलो सही है गाना सही है ओवरऑल और मैं एक चीज बता दूं जब मैंने डीकिंग का वर्ड सुना ना तब मेरे मन में एक बात आई मैंने कहा भाई डीकिंग तो भाई फाड़ के चला गया बीट को लेकिन क्या रेबल इसको कीप अप कर पाएगा मतलब जिस तरीके से डीकिंग ने स्पैश किया भाई रेबल से तो एक लेवल और ही ऊपर ले गया गाना बट दिस वाज अ नाइस सॉन्ग एज आई एम ब्रो एज फार एज हिप हॉप इज कंसर्न दिस इज गुड टेक्निकलिटी इज वेरी ब्रिलियंट दोनों बंदे भाई इनके राइम स्ट्रक्चर्स मुझे बहुत ज्यादा पसंद आए अनप्रडिक्टेबल क्या बोलते हैं अनऑर्थोडॉक्स टाइप ऑफ स्ट्रक्चर इन्होंने शो किया अपने राइम्स में स्पेशली रेबल और डीकिंग जो एंड एंड में दोनों भाई अल्टीमेट लेवल पे ये करके गए हैं बाकी सही है यार अच्छी बात है अच्छा गाना है एंड लेट्स सी कि उधर से अब कोई रिस्पांस आता है या नहीं है बाकी आई विश कि ना आए बट लेट्स जस्ट सी वी नेवर नो क्या होता है क्या नहीं बट या दैट्स इट इफ यू आर अ न्यू व्यूअर चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और अगर आपने सब्सक्राइब ऑलरेडी कर रखा है सो या बाय बाय पीस आउट खोले इनके लिए बार्स दिया इनको हैंगओवर जहरीले लेवल पार बीच अब होगी गेम ओवर आर्टिस्ट से पूछे सवाल दे डिबेट ओवर हूज बेस्ट ये लगाएं आग हंसे और हंसाएं जोकर